ये इतना विचलित राज्य क्यों है? ये क्या हो गया? कोई मुझे बताएगा ये हुआ क्या है? क्या हुआ है ये? कोई तो कुछ बोलो। मेरे मन में संकोची पीड़ा हो रही है। ये क्या हुआ है? मुझे आप तो बताओ, मुझे ये हुआ क्या है? हे पुत्र भरत, मैं आपको क्या बताऊं, कुछ मेरी समझ में नहीं आता। गुरुदेव कुछ तो बताइए, आखिर चुपचाप क्यों खड़े हैं आप? अरे क्या हुआ यहाँ पर घटित हुआ? कि क्या हुआ यहाँ जो घटित हुआ? कि वो शांत मुख के शांति पर हे गुरु देव बतलाओ क्या हो गया? हे पुत्र भरत, आपके पिता और महाराज दशरथ का देहांत हो गया है। आपकी माँ कैकेयी रानी ने राजा से 2 वरदान मांगे थे, जिसमें आपके बड़े भाई राम को 14 वर्ष के वनवास मांग लिया है। इसी के कारण महाराज दशरथ ये दुख सहन नहीं कर सके और अपने प्राण त्याग दिए हैं। मेरी माँ इतनी कठोर कैसे हो गई? अरे मेरा बड़ा भाई तो मेरे लिए भगवान था। उसके बिना ये राज्य, ये प्रजा सब अधूरी है। अरे ये अकेला भरत इस पूरे राज्य पे अपने भाई के बिना कैसे रहेगा? मेरे लिए तो मेरा भाई ही सब कुछ था। मेरी माँ का ये घोर अन्याय, उसकी जीवा ये कहते हुए काफी नहीं। हे पुत्र भरत, घबराओ नहीं। हे पुत्र भरत, शीघ्र सुनो, यह घटना यहाँ हुई जो है, यह तो मरिया जीवन ये जीवन। यह जग में जो कोई आया है, वो एक दिन जग से जाएगा। यह प्रण यही ऋषियों मुनियों का प्रतिज्ञा नहीं मिटाएगा। हे पुत्र, चिंता जो चिंता होती है, मन में दुख कारण बन जाती। चिंता करने से वापिस ये मन में दुख नहीं आता। इसलिए तजोए चिंता को, मन को ही व्याकुल कर देना, वरना ये प्रण भी नहीं है ये राजन इसलिए
चिंता तजो और मन में जो कुछ हुआ है वही करो। हे भरत लग शीघ्र चलो, हे राजन यही अभी भी है, उनका देहांत जो विकट है वो सही अभी इसलिए चलो अपने हाथों से उनका तुम अंतिम संस्कार करो। यदि बेटा ही जो करता है तो आत्मा है कल्याण करो। ठीक है गुरुदेव, जैसे आपकी इच्छा। चलिए चलकर पिताजी के आखिर के अंतिम संस्कार को करते हैं। चलिए।